हे गाइस, मेरा भाई नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 10 प्रो 5G एंड रेनो 10 प्रो प्लस 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू आ रहा है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड प्राप्त नहीं हो रहा है, तो आप कैसे यह इशू को सॉल्व करेंगे। तो वह इस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको साउंड मोड का ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन शो करते हैं, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो अभी हमारे फ़ोन में रिंगिंग ही चल रहा है, तो यहाँ पे आप रिंगिंग ही रख दीजिएगा। अगर आप साइलेंट मोड के ऑप्शन को सिलेक्ट करते तो आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं देगा, साउंड शो नहीं करेगा। तो यहाँ पे आप रिंगिंग कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा आपके फ़ोन में रिंगटोन या फिर नोटिफिकेशन साउंड यहाँ से सेट है या नहीं। तो यहाँ से आप रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन साउंड को सेट कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।